हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फार्मेसी किंग पर। मैं हूं चिरंजीवी। तो आज हम जानने वाले हैं मोन्टिना एल टैबलेट के बारे में। मोन्टिलुकास्ट सोडियम एंड लीवोसिट्रिजिन इसका फार्मूला होता है। इसका इस्तेमाल एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहना, बंद नाक, छींक आना, खुजली होना, सूजन आना, आँखों से पानी आना और सांस लेने में तकलीफ़ होना, इन सभी परिस्थितियों में इसका सेवन कर सकते हैं। इसके डोज के बारे में अगर हम बात करें तो यह एक टैबलेट रात में सोते समय गुनगुने पानी के साथ इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं। तो यह थी एक छोटी सी जानकारी मोन्टिना एल टैबलेट के बारे में। कोई भी दवा इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। ऐसे ही दवा से संबंधित जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।